अब जमाई वो ठीक है हो जाती, जमाई ली मैंने, कुछ ऐसा तो कुछ नहीं कर दिया, कोई गुनाह हो गया। जमाई लेना एक नॉर्मल सी चीज़ है, आ गई तो आ गई है। वो जमाई भी जो है वो जब मैच रुका तब की बात है, ठीक है ले ली। अब उन्होंने माशाल्लाह सबने बना के व्यूज़ लिए, खूब पैसे बनाए माशाल्लाह। चलें कि मेरी वजह से किसी का भला हो गया, अच्छी बात है। तो ऐसी कोई मेरी नज़र में कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। अब यार सी बात है मैच हार गए तो वो चीज़ का वो इस टॉपिक पे दो और क्वेश्चन सिर्फ क्रिकेट और उस पर बिल्कुल भी वेलकमिंग टू। इस पे क्या कह सकते हैं, कुछ भी नहीं कह सकते। ज़ाहिर सी बात है ये चीज़ अब आपके हाथ में तो है नहीं, तो कि ये चीज़ें इतनी ज़्यादा हो गई हैं कि अब आप इस चीज़ को किसी को रोक नहीं सकते। ऐसा नहीं है कि टीम जो है वो हारती है जीतती भी है, पहले भी टीमें हारी हैं। पहले अगर ये चीज़ें होती तो शायद लोगों को अंदाज़ा होता कि कितना हर्ट करती हैं ये सारी चीज़ें। अब सोशल मीडिया है तो जिसका जो भी दिल चाहता है वो कुछ भी लिख देता है, कर देता है। इंसिडेंट हो रहे हैं लड़कों के साथ, इफ़ेक्ट पड़ रहा है। ज़ाहिर सी बात है साइकोलॉजी की चीज़ें पर लोगों पे इफ़ेक्ट पड़ती हैं, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। क्योंकि ये चीज़ें ज़ाहिर सी बात है जो लोग देखते हैं, जो सुनते हैं, लोग वही करते हैं। ऑब्वियसली लोगों को पता होता है कि क्रिकेट होती है, लोग तो एक आध दिन भूल जाते हैं, लेकिन चीज़ें जो हैं वो चलती रहती हैं, तो उससे इफ़ेक्ट जो है वो लड़कों पे पड़ता है और फिर इस तरीके के इंसिडेंट होते हैं। देखिए अब्यूज़िव नहीं होना चाहिए किसी को भी, आप किसी के साथ भी करें, क्रिकेट पे क्रिटिसाइज़ करें, कोई ऐसा मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है। लेकिन जो लोग अब्यूज़ हो जाते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो नहीं होनी चाहिए। देखिए मैं तो ऑब्वियसली मैंने पहले भी कहा कि ऑब्वियसली देखें सोशल मीडिया, मैंने पहले भी कहा अगर ये सब चीज़ें पहले होती तो शायद लोगों को अंदाज़ा होता कि कितना मुश्किल होता है। आई नो आप किसी को रोक नहीं सकते क्योंकि अभी चीज़ें जो इतनी आ गई हैं, वीडियोस बन जाती हैं, किसी की कोई पर्सनल लाइफ नहीं है, सारी चीज़ें नहीं है। इससे इफ़ेक्ट होता ही है कि आपकी फैमिलीज़ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, आपके घर वाले देखते हैं। अब यहाँ तो ऐसा चल रहा है कोई किसी को मार रहा है, कोई किसी को गाली दे रहा है, कोई किसी को कुछ कर रहा है, वो लोगों को पता नहीं चल रहा है, वो तो लड़के फेस कर रहे हैं सारी चीज़ें। ऑब्वियसली टीम का प्रेशर भी होता है, ये सारी चीज़ें भी होती हैं। अब जो चीज़ें इंसिडेंट होते हैं तो बस ये है कि रिक्वेस्ट यही कर सकते हैं किसी से, क्या है वो मीडिया वाले हों चाहे सोशल मीडिया, रिक्वेस्ट ही है कि आप क्रिकेट पे बात करें और क्रिकेट को क्रिकेट के तरह इतना ना बोलें। क्योंकि आपको पता है कि हमारे जो हमारे फैंस हैं, जो स्पेशली पाकिस्तानी फैंस हैं, वो बहुत जज्बाती होते हैं। आपको पता है जब जीतते हैं तो वही लोग जो है हमें फ़ख्र से वो करते हैं, जब हारते हैं तो ऑब्वियसली गुस्सा उनका जायज़ है हारना, लेकिन जितना दुख उन लोगों को होता है उससे ज़्यादा शायद हम लोगों को फ़ील होता है, क्योंकि हमें एहसास होता है कि हम पाकिस्तान के लिए खेल रहे हैं। ऑब्वियसली कोशिश करते हैं कि जीतें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ को हम तस्लीम करते हैं। जितने भी हमारे प्लेयर्स आपके सामने 2 दिन से आए, उन्होंने ये तस्लीम किया है कि एज ए टीम हमने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं की, वो बिल्कुल सही बात है। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि जो आगे आने वाले मैचेस हैं सर, अब अगर उनको मैंने कुछ कह दिया तो उन्होंने फिर लताड़ना शुरू कर देना, क्योंकि उन्होंने तो तस्लीम करना ही नहीं है, क्योंकि उनकी नज़र में तो हम लोग प्लेयर ही नहीं है। हम लोग तो बस, तो अब मैं कुछ कह नहीं सकता किसी को भी। अगर किसी को कुछ कह दिया तो बोलेंगे जवाब क्यों दे दिया, फलाना क्यों कर दिया, वो लोग तो खुदा बन के टीवी में बैठे हैं। देखें इकबाल भाई, पहली बात तो इस चीज़ का मैं तो हमेशा से, जब भी मैंने इंटरव्यूज़ दिए या कुछ भी दिए, तो मैंने हमेशा से कहा है क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है कि एक दिन आपको ऊपर लेके जाती है और एक दिन जो है वो आपको नीचे गिराती है। तो मैंने अपने आप को कोशिश की कि मैं अपने आप को इतना ऊपर ही ना लेके जाऊँ कि बाद में अगर मैं गिरूँ तो मुझे संभालना मुश्किल हो जाए। तो मैं कोशिश करता हूँ कि अपने आप को एक जैसा ही रखूँ कि अच्छा बुरा टाइम जो है वो सबके कैरियर में आता है, और जितने भी क्रिकेटरों ने क्रिकेट खेली है, अच्छा बुरा टाइम जो है वो सबने देखा है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि जैसे मैं पहले था वैसे ही हूँ। ऑब्वियसली मुश्किल टाइम है वो सबके लिए है, तो मैंने हमेशा मेंशन किया कि कुछ अच्छे लोगों के इर्द गिर्द मैं रहा हूँ जिन्होंने मुझे हमेशा मेरे अच्छे बुरे टाइम में सपोर्ट किया, तो आज भी मेरे साथ खड़े में। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जो मुश्किल टाइम है अल्लाह ताला की तरफ से आता है, इंशाल्लाह कोशिश करूँगा इससे निकलें, एज अ टीम, एज अ कैप्टन भी निकलूँ और अपनी टीम के लिए अच्छा परफॉर्म करने की कोशिश करूँ। नहीं देखें, रिग्रेट कोई नहीं है। अगर आप, वो ट्वीट मेरे पास भी मौजूद है इमरान भाई की। इमरान भाई ने कहा था अगर पिच वेट हो, कंडीशन हो, तो उसके हिसाब से आपने डिसीजन लेना है। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें थी, तो हमने भी कोशिश यही की। जो उस वक्त जो टीम का डिसीजन था बिल्कुल सबने मिलकर लिया कि कंडीशन वहाँ ऐसी है कि हमें वहाँ टॉस जीत के बॉलिंग करनी चाहिए। तो इसलिए, क्योंकि आपको पता है कि मैंने पहले भी मेंशन किया था कि जो हम चीज़ें थी, हमने बारिश को मद्देनज़र देखते हुए सारी चीज़ें की थी। और अगर आप डकवर्थ के हिसाब से देखें, उस टाइम पे जब बाबर और फ़ख्र खेल रहे थे तो हम सिर्फ 9 रन पीछे थे, 9 रन। अगर वो बैक टू बैक विकटें गिरी, जिसकी वजह से डकवर्थ जो है वो बहुत ज़्यादा आगे चला गया था। देखें ऑब्वियसली अब ये बिल्कुल ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, और आपको पता है कि चैम्पियन ट्रॉफी में भी साउथ अफ्रीका से ही मैच था हमारा। तो हमारी पूरी कोशिश होगी कि मैच बाय मैच जाएँ, इतना लंबा भी 4 मैचेज हैं, तो कोशिश करेंगे कल के मैच से कोशिश करें कमबैक अच्छा करें और अपनी बेस्ट क्रिकेट खेलें ताकि कल का मैच हम जीत सकें। Definitely is a tough week for us, but after the match we give 2 days rest for the players out of the cricket. But after 3 days, before 3 days, we practicing hard, so morale is very high because tournament at the moment now open now, so we have chance. So we will focusing match by match. So hopefully we will try to win
tomorrow match? I don't think so. Everything is fine. Psychologically, obviously, as a pressure as the captain, if you lost against India in a World Cup match, people think we lost first time in World Cup. But at the moment, we all are okay. We all are backing ourselves. So hopefully, we will bounce back inshallah tomorrow's match. देखें, अगर आप बिल्कुल टॉप, अगर आप इंग्लैंड सीरीज़ की बात करते हैं तो मैं समझता हूँ पिचों का बहुत फैक्टर था। जो पिचें उस हमें बायलैटरल सीरीज़ में मिली और ये पिचेज अगर आप पूरे वर्ल्ड कप में आप देखें तो बड़ी डिफरेंट पिचेज़ हैं। और बिल्कुल आपने बात सही की कि हमारे जो टॉप ऑर्डर हैं वो रन्स कर रहे हैं लेकिन उसको बड़े रन्स में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे। तो इस चीज़ को हमने डिस्कस किया अपने बैट्समैनों से बैठ के, और मुझे इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है कि जो लड़के जो हैं वो 40-50 कर रहे हैं इंशाल्लाह उसको कन्वर्ट करेंगे आगे आने वाले मैचेस में। और इस वर्ल्ड कप में अगर आप देखें जितनी भी टीम्स यहाँ पे जीत रही हैं या मैचेस लूज़ कर रही हैं वो टॉप, अगर उनके टॉप ऑर्डर जो हैं वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो वो टारगेट भी लंबा कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है, चाहे बैटिंग पहले आए या बाद में भी आए, टॉप ऑर्डर अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो इंशाल्लाह टीम जो है वो आगे अच्छा स्कोर या कोई भी टारगेट चेस कर सकती है।